Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट पुणी आसूची आउ एक लघुचाप राज्य में 13 बढ़ पुणी वर्षार परिमाण एपटे बंगोपसागर घूर्णिबल सक्रिय प्रबल वर्षार संभावना एने सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग तेज जाना क्यों सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडियोटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आम ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज पश्चिम केन्द्र बंगोपसागर संलग्न दक्षिण आंध्रप्रदेश उपकूल मध्य घूर्णिबल सक्रिय रही एसहित सारा राज्य में दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु सक्रिय रही उभय घूर्णिबल और मौसुमी वायु सक्रिय जो राज्यर विभिन्न अंचल में वर्षा होइछे तेज आसंता 24 घंटा मध्य दक्षिण ओडिशार किछि अंचल में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा होगाक उत्तर ओडिशार अल्प केतेक स्थान में वर्षा होइपारे सेपरि दक्षिण ओडिशार कोरापुट रायगड़ा और गजपति जिलार गोटे रु दुईटी अंचल में प्रबल वर्षा होगा नहीं संभव थी यह तीन जिला को पाणीपाग विभाग तरफ येलो वार्निंग जारी कर तेज गत 24 घंटा मध्य मयूरभंज जिले में प्रबल वर्षा होती बारिपदार 92 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होता बेले सुलियापदा 78 मिलीमीटर जामसोला घाट में 60.6 मिलीमीटर वर्षा होती एसहित अनुगुल बरगढ़ नयगढ़ बौद्ध नुआपड़ा रायगड़ा और गंजाम जिले में वर्षा होता सेपरि गतकाली अपराह्न भुवनेश्वर कटक सहित राज्यर विभिन्न अंचल में तुहाकु तुहा वर्षा लगी रही भुवनेश्वर 52.6 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होता बेले कटक में 46.2 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होते सेपरि गोपालपुर में 16 मिलीमीटर जाजपुर 20 मिलीमीटर दारिंगबाड़ी 12 मिलीमीटर और फुलबाणी में 16.8 मिलीमीटर वर्षा होते सेपटे पुणी एक लघुचाप राज्य में 13 पुणी बढ़ वर्षा राज्य में 13 प्रबल वर्षा संभावना 14 कि 15 तारिख बेलू बंगोपसागर एक घूर्णिबल सृष्टि होवार संभव रही है यह घूर्णिबल प्रभाव में लघुचाप सृष्टि हो पाए जहाँफल 13 तारिख में वर्षा बढ़िवार संभव रही किसी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होगा रही बेले किसी जिले में अति भीषण वर्षा हो पाए तेज रायगड़ा गजपति जिलार किसी स्थान में प्रबल वर्षार आशंका थी केन्द्र पक्षर कहुई घूर्णिबल प्रभाव में आगामी 4 ରୁ 5 दिन पर्यंत वर्षा लगी रही पारे एसहित राज्यर अधिकांश जिले में वर्षार प्रकोप रहा नहीं संभव रही पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करिछि।